कैसे हो। आज हम लूम सोलर की 375 वाट मोनो क्रिस्टलाइन पैनल की अनबॉक्सिंग करेंगे। यह है लूम सोलर की प्रीमियम पीवी मॉडल 375 वाट मोनो क्रिस्टलाइन पैनल की अनबॉक्सिंग। चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या क्या कंटेंट है। 2 पैनल है, सिंगल हमने नहीं लिया क्योंकि अगर आप सिंगल लेंगे तो आपको 13,000 रुपये पड़ेगा और डबल लेंगे तो आपको 12,000 रुपये पर पीस पड़ेगा। 12,000 रुपये, 24,000 रुपये डबल पीस। तो दोस्तों चलिए देखते हैं, इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। उसके बाद देखते हैं इसके अंदर कौन कौन से कंटेंट है। दोस्तों दूसरी कंपनी का भी है लेकिन उतना अच्छा नहीं होता है। लूम सोलर के बहुत अच्छा मिलता है। ये ऊपर का पैनल है, बॉक्स अंदर 2 कंटेंट है। तो चलिए देखते हैं, पहले इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ये है इसका ऊपर का पैनल, बॉक्स पैनल, और यहाँ अंदर 2 बड़ा बॉक्स। लूम सोलर इंडिया नंबर 1 मोनो मैन्युफैक्चरिंग। ये है 2 पैनल आपको अंदर में मिलेगा, बड़ा बॉक्स। तो चलिए, अकेला हूँ इसलिए आपको कट करके दिखाना पड़ रहा है। पहले इसके अंदर से पैनल निकाल लेते हैं। यह है दोस्तों अंदर का पैनल, इनसाइड बहुत ही बड़ा है। इसका पैनल है बहुत ही बड़ा, करीब 6.5-7 फुट। यह है क्रिस्टल मोनो क्रिस्टलाइन पैनल है। यह है इसका डिटेल्स, लूम सोलर। यह है इसका टेस्टिंग रिपोर्ट। मैक्स 9.92 एम्पियर, मैक्स 9.44 एम्पियर, 48 वोल्ट। और दोस्तों ये इसका स्टिकर डिटेल्स देख सकते हैं आप। ये इसका MC4 कनेक्टर, इसका तार बहुत बड़ा दिया है। ये लूम सोलर का लोगो और इसका जंक्शन बॉक्स IP68 देख सकते हैं, वाटरप्रूफ जंक्शन बॉक्स। और दोस्तों इसका सबसे खासियत है इसका ये पैनल साइड का जो स्ट्रक्चर है बहुत ही हैवी है। आप इसमें देख सकते हो बहुत ही मोटा है, चौड़ा है। यहाँ इस साइड से भी बहुत चौड़ा है, बहुत ही चौड़ा है, क्योंकि ये पूरा पैनल इसके ऊपर ही टिका हुआ रहेगा 25 से 30 साल। बहुत ही चौड़ा है, बहुत ही मोटा है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। इसके बाद हम इसे इंस्टॉल करेंगे मैनुअल स्टार्ट में। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।